कुछ गज़ल के कुछ अशार से शुरुआत करता हूँ। समाज फरमाइएगा कि एक फूल ने हाथ में पकड़े हैं कुछ फूल, एक फूल ने हाथ में पकड़े हैं कुछ फूल, जी करता है छुपकर तोड़ लूँ कुछ फूल। एक फूल ने हाथ में पकड़े हैं कुछ फूल, जी करता है छुपकर तोड़ लूँ कुछ फूल। मेरी तो किताब के पन्नों में ज़ाया होंगे वो, मेरी तो किताब के पन्नों में ज़ाया होंगे वो, और उसको चढ़ाने हैं मंदिर में कुछ फूल। मेरी तो किताब के पन्नों में ज़ाया होंगे वो, और उसको चढ़ाने हैं मंदिर में कुछ फूल। उसकी इंस्टा डीपी में अभी भी ताज़ा है वो, उसकी इंस्टा डीपी में अभी भी ताज़ा है वो। मैं खड़ा हूँ हाथ में लिए मुरझाए कुछ फूल, मैं खड़ा हूँ हाथ में लिए मुरझाए कुछ फूल। सीढ़ियों पे बैठी है वो हाथ में गुलदान लिए, सीढ़ियों पे बैठी है वो हाथ में गुलदान लिए। चिढ़ रहे हैं उसे देख गुलदान से कुछ फूल, चिढ़ रहे हैं उसे देख गुलदान से कुछ फूल। उलझा रहा हूँ मैं तेरी छत पर पतंग अपनी, उलझा रहा हूँ मैं तेरी छत पर पतंग अपनी। तू लगा रहा है छत पर गमले में कुछ फूल, तू लगा रहा है, बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बत। उलझा रहा हूँ मैं तेरी छत पर पतंग अपनी, तू लगा रहा है छत पर गमले में कुछ फूल। भंवर आएंगे मंडराएंगे नज़दीक उसके, मालिक कहीं तो लगा रहा होगा ऐसे कुछ फूल। भंवर आएंगे मंडराएंगे नज़दीक उसके, मालिक कहीं तो लगा रहा होगा ऐसे कुछ फूल। कल किसी ने कहा मुझसे शादी है उसकी, अज्ञानी भाई सुनना। कल किसी ने कहा मुझसे शादी है उसकी, किसी ने कहा पीयूष तोड़ लो कुछ फूल। किसी ने कहा पीयूष, बहुत मोहब्बत, बहुत मोहब्बत। कल किसी ने कहा मुझसे शादी है उसकी, किसी ने कहा पीयूष तोड़ लो कुछ फूल। कभी बात ना हुई कभी कुछ कह ना सका पर, कभी बात ना हुई कभी कुछ कह ना सका पर, शगुन में भिजवा रहा हूँ लिफाफे में कुछ फूल। बहुत मोहब्बत, बहुत मोहब्बत। और एक नज़्म है, मुख्तसर नज़्म है, सुनेगा कि समंदर की ख्वाहिश, इसका उन्मान है कि पास बैठ तो बताऊं तुझे समंदर की ख्वाहिश क्या होती है। मिट्टी को भी चाहिए पानी, पानी में कहाँ खुशबू होती है। वास्ते हैं सब रास्तों की तरह, लंबे वास्ते बनाने की बात कहाँ होती है। देखो रास्ते बनाने वाले भी हैं कितने मतलबी, मुसाफिर के अलावा रास्तों की ज़रूरत किसे होती है। मुसाफिर के अलावा रास्तों की ज़रूरत किसे होती है। इश्क में इजहार इश्क ज़रूरी है दोस्त, अज्ञानी भाई गौर फरमाइए। इश्क में इजहार इश्क ज़रूरी है दोस्त, उसके दरवाजे पर आशिकों की कतार लंबी होती है। इश्क में इजहार इश्क ज़रूरी है दोस्त, उसके दरवाजे पर आशिकों की कतार लंबी होती है। नदी की तरह बहकर निकल जाना है तुम्हें, साथ बहाकर आए उस पत्थर की परवाह तुम्हें कहाँ होती है। साथ बहाकर आए उस पत्थर की परवाह तुम्हें कहाँ होती है। आखिर में मिल जाना है तुम्हें भी किसी समंदर से, आखिर में मिल जाना है तुम्हें भी किसी समंदर से, पीयूष की ख्वाहिश कहाँ पूरी होती है। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। एक नज़्म है, इसका उन्माद है कि रात की एक गमगीन लड़की, सुनेगा, रात की एक गमगीन लड़की। हाँ, एक चित्रण है, एक लड़की है जो परेशान है, कुछ सोच रही है, तो उसको मैंने एक चित्र बनाया है, सुनेगा। 25 दिसंबर साल 2019, समय रात 11 बजे। गहरी धुंध मानो बादल उतर आए हों ज़मीं पर जैसे, सर पर उनकी बनी टोपी पहने जिसके गुलाबी फूल में एक मोती लगा हुआ है, जो गली में लगी हुई लाइट से मानो रोशन हो रहा हो जैसे। रात की एक गमगीन लड़की आँख में ठंडे सूखे आंसू लिए चली जा रही है। कुछ आंसू उसके गालों तक आकर रुक रहे हैं, जम रहे हैं। बाहर की ठंडी ओस उसके गालों पर रुककर मोती बना रही है, मानो वो कोई सीप हो जैसे। उसका सफ़ेद बदन पीला पड़ गया है, मानो खून ने रगों में बहना बंद कर दिया हो जैसे। बावजूद इसके उसके होंठों के बीच से निकलती सांस ने फिजा को महका दिया है। उसके कोट के बटन ने पत्थरों को भी हैरत में डाल दिया है। उसके काले मोटे जूतों की आवाज़ से जूतों के आसपास एक अजब धुन बन रही है, जिस पर छोटी धूल के सिपाही मानो झूम रहे हों जैसे। उसकी टोपी से निकलती एक बेसहारा जुल्फ हवा के साथ मिलकर उस आवाज़ को किसी धुन पर सजाने में मदद कर रही हो जैसे। मगर इन सब बातों से बेखबर रात की एक गमगीन लड़की चली जा रही है।
और सोच रही है, याद कर रही है मोहब्बत के उन लम्हों को, उन किस्तों को जिन्हें उसने सच मानकर एहतराम से ज़िंदगी गुजारने का फ़ैसला किया था, खुद पर हौसला किया था। खुदा से इत्तेफाक न रखने वाली उस लड़की ने खुदा पर यकीन मानकर अगस्त 2015 में कॉलेज के पहले दिन एक लड़के से मुलाकात की थी और लड़कों की तरह बात की थी। जिस वक्त उस लड़की को मोहब्बत, अपनी खूबसूरती और लड़की होने का इल्म ना था, उस वक्त उस लड़के ने उस लड़की को कुछ इस तरह अपना बनाया जैसे कमरे में लगी कई सालों से किसी ब्लैक एंड वाइट पेंटिंग में किसी बच्चे का रंग भरने को जी करता हो जैसे। उसने उसको छुआ और उसके बदन में अपने बदन की खुशबू कुछ इस तरह छोड़ दी जैसे किसी ने दूध में गुलाब के पत्ते डालकर निकाल लिए हो जैसे। शुक्रिया, बहुत मोहब्बत। उसने उसको छुआ और उसके जिस्म में अपने जिस्म की खुशबू कुछ इस तरह छोड़ दी जैसे किसी ने दूध में गुलाब के पत्ते डालकर निकाल लिए हो जैसे। मगर वो उदास है, हताश है, याद करके मोहब्बत के उन लम्हों को जो पानी में खींची हुई लकीर के जैसे निकले। वो रो रही है, वो कह रही है, यार तुम भी सबके जैसे निकले। वो उदास है, हताश है, याद करके मोहब्बत के उन लम्हों को जो पानी में खींची हुई लकीर के जैसे निकले। वो रो रही है और कह रही है, यार तुम भी सबके जैसे निकले। बहरहाल तुम्हारा दुख तो हमारी छतों पर किसी कोने में उगी हुई घास पर पड़ी उदास रात की ओस की बूंद जैसा है जो सुबह होते ही सूरज की पहली किरण के साथ इस जमा मकाम में कहीं खो जाएगा। तुम्हें भी इल्म है और यकीन है वो शख्स दोबारा किसी और का हो जाएगा। तुम्हें भी इल्म है और यकीन है वो शख्स दोबारा किसी और का हो जाएगा। वो तमन्नाओं का जाल डालकर उम्मीद की मछली पकड़ने में माहिर है और साफ जाहिर है मैं अपने नाखुदा की ऐसी कश्ती हूँ जिसका अपना कोई साहिल है। धन्यवाद, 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 धन्यवाद। बचपन का एक मैंने चित्र बनाया था कुछ शेर से, सुनेगा कि खिलौने बनाता था मैं खेल बनाता था, खिलौने बनाता था मैं खेल बनाता था, बच्चों को मिलाकर मैं रेल बनाता था। खिलौने बनाता था मैं खेल बनाता था, बच्चों को मिलाकर मैं रेल बनाता था। खुशनुमा हुआ करता था मौसम भी कभी जब कभी पेंटिंग में अंगूर की बेल बनाता था। खुशनुमा हुआ करता था मौसम भी कभी जब कभी पेंटिंग में अंगूर की बेल बनाता था। कहाँ गए मेरे बचपन के यार सभी, कहाँ गए मेरे बचपन के यार सभी जब यारों के लिए मैं नकली जेल बनाता था। बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।